Hey everyone, welcome to Yachana Science Classes. How are you all? I hope you all are fit and fine. I know you are very eager to know about the current changes which are introduced by CBSE for the current academic session. Many students were messaging me, ma'am, please tell about the changes which are introduced by CBSE. What is the exam pattern? What is the syllabus? How exam will be conducted? Online will be there, offline will be there. So many doubts you are having. एंड सम स्टूडेंट्स आर सेइंग मैम हम स्कूल भी नहीं जा रहे हैं, हम टीचर से गाइडेंस नहीं ले पा रहे हैं, कैसे हमारे एग्जाम होंगे, कैसा सिलेबस होगा, क्या स्कीम इंट्रोड्यूस की है सीबीएसई ने. सो आई एम हेयर टू क्लियर योर ऑल द डाउट्स. ओके, सो लेट्स डिस्कस सम स्पेशल स्कीम ऑफ असेसमेंट फॉर बोर्ड 2021 टू 2022. डू यू नो सीबीएसई हैज गिवन दिस नेम दैट दिस इज ए स्पेशल स्कीम बिकॉज दिस इज फॉर करंट सेशन. We don't know in next session what will happen, but this scheme is for current session, means 2021 to 2022. And this scheme is applied to 10th, 12th board classes as well as applied to 9th to 12th classes. Means you can say this scheme is for 9th to 12th classes. So if we talk about academic session, then this session is divided into term 1 and term 2. As earlier was there in CBSE, that term 1 and term 2 terms were there, and 50% syllabus was in term 1 and 50% syllabus was in term 2. Same is there. If we talk about syllabus, ye cheeze CBSE ne beginning mein hi clear kar di thi when session was started that there will be no reduction in syllabus. However, in last session syllabus reduction was there, 30% syllabus kam kar diya gaya tha, but is bar CBSE ne bola ki koi syllabus reduction nahi hogi. But we don't know, maybe any step will be taken up to end of this month. CBSE has said this thing ki at the end of the July will give all the details about this scheme. So maybe syllabus get reduced, but up to today this is the news that there will be no reduction of syllabus. If we talk about the internal assessment, हम अकेडमी की बात नहीं कर रहे हैं, पहले इंटरनल असेसमेंट की बात करते हैं कि जो इंटरनल असेसमेंट होगी वो किस तरह से लगाई जाएगी. अगर हम 9th और 10th क्लासेस की बात करते हैं, देयर इन विल इन बोथ टर्म्स, दोनों ही टर्म्स में तीन पीरियोडिक टेस्ट होंगे. मींस स्कूल अपने लेवल पर कितने भी पीरियोडिक टेस्ट ले, बट बोर्ड ने बोला है कि हम तीन पीरियोडिक टेस्ट लेंगे. इन तीन पीरियोडिक टेस्ट पे असेसमेंट लगने वाली है. पोर्टफोलियो प्रैक्टिकल वर्क विल बी देयर, स्टूडेंट एनरिचमेंट एक्टिविटीज विल बी देयर विच विल बी असेस्ड फॉर गिविंग इंटरनल असेसमेंट मार्क्स. स्पीकिंग एंड लिसनिंग एक्टिविटीज विल बी ऑल्सो देयर, लाइक इंग्लिश में तुम्हारी एक्टिविटीज होती थी, हिंदी में भी शायद होती थी ऐसी एक्टिविटी जिनको स्पीकिंग और लिसनिंग एक्टिविटीज बोला जाता था. सो सेम थिंग इज देयर. इफ यू टॉक अबाउट क्लासेज 11th एंड 12th, इन बोथ टर्म असेसमेंट विल बी देयर. यूनिट टेस्ट विल बी कंडक्टेड. Exploratory activities will also included in internal assessment. Project work and practical work also be a part of internal assessment. If we talk about exam pattern, this is the most important thing. Exam kis tarah kaise hoga? One thing is there, the academic session is divided into two terms, term 1 and term 2. So term 1 kab tak rehne wali hai? It will be up to November, December. Means term 1 ke exam kab honge? November, December mein. And term 2 exam kab honge? March, April mein. Clear? If we talk about exam pattern, term 1 will include 50%, term 2 will also include 50%. दिस टाइम इज 90 मिनट. एग्जाम तुम्हारा 90 मिनट का होगा और इस एग्जाम के अंदर MCQs होंगे, केस बेस्ड MCQs होंगे, assertion reason जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं. कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए तुम्हें प्रिपेयर करने के लिए assertion reason भी दिए जाएंगे. ओके, कोई लॉन्ग क्वेश्चन नहीं होने वाला है. नो लॉन्ग क्वेश्चन विल बी देयर. क्वेश्चन पेपर विल बी सेंड बाय बोर्ड. तुम्हारे टीचर्स क्वेश्चन पेपर डिजाइन नहीं करेंगे, इट विल बी सेंड बाय CBSE. ओके, नेक्स्ट थिंग, एक्सटर्नल और CBSE ऑब्जर्वर मे कम इन योर स्कूल टू मेक द एग्जाम स्मूदली. एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए CBSE से एक्सटर्नल ऑब्जर्वर भी आएगा. मार्क्स विल बी कैलकुलेटेड इन टर्म टू ऑल्सो. जो टर्म टू में वन में मार्क्स आ गए हैं वो टर्म टू में भी कैलकुलेट होंगे. दोनों का रिजल्ट मिला के ही तुम्हें रिजल्ट दिया जाएगा. इफ यू टॉक अबाउट टर्म टू, टाइम विल बी 120 मिनट. मीन्स 2 घंटे का पेपर होगा. और पहले वाले टर्म में कितने मिनट का था? 90 मिनट का पेपर था, यानी 1.5 घंटे का पेपर था. केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन विल बी गिवन. शॉर्ट क्वेश्चंस भी रहेंगे, लॉन्ग क्वेश्चंस भी रहेंगे जो कि टर्म वन में नहीं थे. सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन भी दिए जाएंगे. तो टर्म टू डिफरेंट होने वाला है, टर्म वन डिफरेंट होने वाला है. बट
अगर सिचुएशन ऐसी ही रहती है, कोविड 19 की पेंडेमिक सिचुएशन ऐसी ही रहती है और किसी वजह से स्कूल नहीं खुल पाते हैं, तो टर्म वन वाला ही फॉर्मूला लगाया जाएगा टर्म टू में भी। सेकेंड थिंग, दोनों की वेटेज ली जाएगी। मान लो नॉर्मल सिचुएशन रहती है, स्कूल खुल जाते हैं नवंबर दिसंबर में भी और मार्च अप्रैल में भी हमारी कंटिन्यू रहती है स्टडी, तो दोनों की इक्वल वेटेज दी जाएगी। बट बाय चांस नवंबर दिसंबर में स्कूल खुल जाते हैं और हमारी ऑफलाइन एग्जाम हो जाता है, बट फिर से एक सिचुएशन खराब हो जाती है, जैसे कि थर्ड वेव के बारे में बताया है, और मार्च अप्रैल में हमारे स्कूल बंद रहते हैं, तो ज़्यादा वेटेज उसको दी जाएगी जो टर्म वन में स्कूल के अंदर तुम्हारे एग्जाम हुए हैं। या ऐसा कुछ रहे, नवंबर दिसंबर तक स्कूल खुले ना, ठीक है, तुम घर से ही एग्जाम दोगे, ऑनलाइन एग्जाम होंगे, और फिर तुम स्कूल जाके एग्जाम देते हो टर्म टू का मार्च और अप्रैल में, देन मैक्सिमम वेटेज विल बी गिवन टू टर्म टू। मींस जो एग्जाम स्कूल में होगा, बाय चांस दोनों में से कोई एक एग्जाम स्कूल में होता है, तो उसको ज्यादा वेटेज दी जाएगी। अगर दोनों ही घर से होते हैं या दोनों ही स्कूल में होते हैं, तो इक्वल वेटेज विल बी गिवन टू टर्म वन एंड टर्म टू। आई होप ऑल डाउट्स आर क्लियर रिगार्डिंग द न्यू चेंजेस इंट्रोड्यूस्ड बाय द CBSE. स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट देन प्लीज लीव इट इन कमेंट सेक्शन, आई ट्राई माई बेस्ट टू क्लियर योर ऑल डाउट। एंड फॉर फर्दर अपकमिंग वीडियोज प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस लाइक बटन ऑल्सो इफ यू रियली लाइक माई कंटेंट। अंटिल देन बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम प्रिपरेशन। थैंक यू एवरी वन।